गुड मॉर्निंग गाइस, दिस इज डे 2 और अभी हम बना रहे हैं मैगी। हम भी हैं। तो क्या कढ़ाई में आ जाओगे क्या? बटर तो डालने दे। बटर बहुत डाल दिया। ये डाल दिया मैं इसमें बटर। अबे पहले आधा किलो बटर डाल दिया तूने। बटर जा चुके हैं आधा किलो इसमें। बटर डाल दिया। मारेगा साला टैक्स से। इतना बटर कौन पता चलना चाहिए पंजाबियों की मैगी बन रही है। पंजाबियों की मैगी बनी टैग आ जाएगा। आधा किलो बटर इसमें डाल दिया है। आधा किलो बटर डालना पूरी पूरी टिकिया बाहर पता नहीं क्या है। तो बचा के हमने एफडी करनी है इसकी। अब तो खा क्या टैग लेना है। ये वाला पा दे। ये फ्राई करेंगे ना थोड़ा। ये वाला अरे इसको फ्राई होने दे थोड़ा। बोल दे। बड़ा चम्मच अपने पास है। ये ले ले। मैं काम चल गया इतने में तो। अरे क्या मैदा चाहिए आ जाती लो अपने काटे। ये वाली रखना है मोटे वाली। अच्छा नाम किसका लिखना है? भूमिका। आज भी वही तेरे गिल्ला से नहीं करता नहीं कटेगी भाई साहब आप मेरे हाथ से। भाई साहब कुछ चीजें कभी नहीं जाती। क्या वो कौन सा गाना है जहाँ पे नहीं रिश्ते पुराने? हाँ किसी नए के याद आने आने से से। है ना। मिलाओ आप चम्मच से मिलाओ। बहुत अच्छी हो रहा है। थोड़ा सा बटर डाल दे, कम हो गया। ये डाला बटर। कल से मैगी खा रहे हैं। कल हमने मैगी बनाई थी, आज हमने बनाया है हिप्पी नूडल। बनी नहीं है अभी जाएगी। और थोड़ी देर पहले हमने बनाए थे पॉपकॉर्न। ये पॉपकॉर्न बहुत भयानक तरीके से जल गया है। नहीं कैरमल है, कैरमल झूठ मार रहा है। कैरेमल नहीं है, इसको पॉपकॉर्न बनाने दिए थे, इसने जला दिए। तो मैगी मैं बना रहा हूँ। मैंने नहीं जलाए हैं, झूठ मार रहा है। सारी चीजें मैगी ये बना रहा है, तड़का मैं लगा रहा हूँ। सुया गाइस, अभी तड़का लगने के बाद नूडल्स हमने इसमें डाल दिए हैं। एंड ये कुछ ऐसी लग रही है। बस अब इसे 30 to 40 सेकेंड हम स्टीम गैस पे रखेंगे और फिर ये तैयार हो जाएगी। थोड़ी सी भाप निकलने के बाद इसका पानी थोड़ा कम भी होगा। तो मैगी बनाते वक्त इस बात का ध्यान रखिए। फिलहाल रेडी हो चुकी है बनके। अब डॉक्टर की वेट है, बस वो आए और हमसे खाए। इसने बर्तन में खाने शुरू कर दिया। इसके ब्याह में पक्का बारिश होगी, देखना। कुंभार से करा रहा भाई बर्तन पे खाने पे होता है ऐसे। तेरे वाले में तो बाढ़ आएगी। फिर इस हिसाब से जयपुर में करानी पड़ेगी। आए तो वहाँ आए, महाराष्ट्र कैंसिल करें। उनमें वैसे भी महाराष्ट्र में ऐसे नॉर्मली आ जाती है। टमाटर तुमने ज़्यादा डाल दिया यार। ज़्यादा नहीं डाल दिए, जितने थे सब खत्म कर दिए। वापस किसके लिए यहाँ छोड़ के जाने हैं। अच्छी बढ़िया। सेंड दिस टू योर मॉम। लड़का खाना भी बना लेता है। और बताओ और क्या चाहिए तुम्हें एक लड़के से। इसके अभी कल रात के वॉफल के नशे उतरे नहीं हैं, आज और खाएंगे। गाइस हमारा चेकआउट हो चुका है और अब हमें दूसरी प्रॉपर्टी पे जाके चेक इन करना है जो हमारा कैंप है। तो ये जुपिटर आजा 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 आजा। इज दिस क्यूटी? हु इज दिस क्यूटी? कौन है ये? दिख रहा है तुझे? गुड बॉय गुड बॉय गुड बॉय। अब यहाँ से हम शिवपुरी निकलेंगे। वहाँ पे भी हमारा चेक इन है, 1 घंटे के बाद ही है, लेकिन सामान तो रख देंगे। और वहाँ पे ट्रैक भी है एक, तो वो भी करना है। सो जुपिटर से बाय बाय। जुपिटर तेरी बहन। जुपिटर से बाय बाय। दोस्तों हम यहाँ पे अपने कैंप की तरफ जा रहे हैं। अपना कैंप का शिवपुरी, फिर कहाँ है? वाटरफॉल की टॉप पे। कोई नीरगढ़ वाटरफॉल के टॉप पे है। बाकी हमने यहाँ पे 2 मिनट का ब्रेक लिया था। यहाँ से चलते हैं अब। चले चलो रंगीला जी चलो चलो। हम नीर वाटरफॉल के बॉटम में है। यहाँ से हमने जर्नी स्टार्ट करी है और हमें जाना है टॉप पे जहाँ पे हमारा कैंप है। हाँ ये है नीचे का। यहाँ से ये इसे इसने बुक किया। इसने यहाँ फेफड़े मुंह तक आ गए। इसने बुक किया इतने ऊपर का। हालो बंद होगा। अब पड़ी लकड़ी ले तो ली है, अब देखा जाएगा। हाँ दोस्तों बहुत ही ज़्यादा कच्चा रास्ता है ये। चलने में बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं है।
साहिल तो फिर भी काफ़ी पीछे रह गया है, मैं चलते चलते आगे आ गया हूँ। और अभी ट्रैक का 10% भी पूरा नहीं हुआ है, बट हालत ख़राब हो गई। और रास्ते सारे ऐसे ही हैं, बिल्कुल ऐसे कच्चा रास्ता है। यहाँ पे अभी मैंने ब्रेक के लिए रुका हूँ मैं, जब तक साहिल आ नहीं जाता मेरा भी ब्रेक हो जाएगा। और यहाँ पे इन्होंने एक स्पॉट बना रखा है, तो जब तक साहिल नहीं आता इसको एक्सप्लोर कर लेते हैं। हाँ, अभी मैं इधर उतरा और साहिल उधर से आ भी गया है। साहिल इधर चलेगा क्या, ऊपर चले? चलिए, पीछे से धक्के खाते खाते ही आ गए हैं, हम थक गए हैं। सो गाइस, ये वाटरफॉल के पानी को रोक के यहाँ पे छोटा सा पॉइंट बनाया इन्होंने, वरना वाटरफॉल तो यहाँ से है, वो उसकी हाइट दिख रही है उससे भी काफ़ी पीछे है। फाइनली गाइस, हम अपनी प्रॉपर्टी पे पहुँच चुके हैं एंड दिस इज़ द लुक। ये कैंप है, ये जो शेड दिखाई दे रहे हैं ये वाले, ये प्राइवेट कॉमन एरिया है, और वो उधर कैंप है, और इधर भी कुछ है। साहिल अभी तक आया नहीं है, बट मैं जाके आगे जाके रेस्ट करता हूँ। खड़ी चढ़ाई है, काफ़ी मुश्किल ट्रैक है और रास्ते बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो बस एक बार तो मैं यहाँ पे आ गया, फिर नहीं आऊँगा। काफ़ी मुश्किलों के बाद हम अपने कैंप पहुँचे हैं। भाई साहब, यहाँ नहीं आना। अरे मज़ा ही बड़ा आता है। बीच में कुछ रास्ते भाई इतने रिस्की हैं, इतने रिस्की, इतना कच्चा और इतना छोटा रास्ता है। एक बार आओगे, बार बार आओगे, मज़ा ही आ जाएगा। लिटरली पाँव कांपते हैं इस रास्ते पे आने पे। मज़ा आ जाएगा, मज़ा। बिना सिगरेट पिए फेफड़े ख़राब हो रखे हैं। तेरे फेफड़े वैसे ही खराब है। ये देखो, ये जानबूझ के हमारे साथ प्रैंक हो रहा है कब से। चुप रहे आराम से आराम से आराम से, बिना चप्पलों के तो और खतरनाक है भाई ये। डेंजरस। हम जा रहे हैं। रुक जा रुक जा रुक जा, पहले हम फर्स्ट मेरा फोटोशूट होगा ब्राइड टू बी के साथ। हम फर्स्ट ब्राइड टू बी। ये देखो भाई साहब, ये देखो, ये ब्राइड टू बी। यहाँ से लड़कियाँ भी कुछ देर पहले निकली हैं, अच्छा खासा हो रहा था प्रोग्राम। सुकून ही सुकून। ये दिल विल ले लेते हैं, हैं क्या करें, वो तो वापस लेके नहीं गई। छोड़ो अब, आ चले। यार ये स्पीकर पर बजा सकते हैं? बजा देंगे, बिल्कुल बजाएंगे, इस बजाने के लिए ही है। वेरी गुड हो गया ना यार, ये क्या सही जगह है। वो वेरी गुड है भाई। अरे फट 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 फट। उतरना कैसे है? कूद के, मैं जा रहा हूँ। 1 2 3 ला दे। ये 1 2 3। अब इसके ऊपर ही कूद जाएंगे आराम से। अरे गद्दे पे मत कूदियो। क्यों? बीन बैग है। ओ क्या बढ़िया बैग है यार। मस्त। मानता सही जगह लेके आया हूँ। लेके आए ऐसे कह रहे तुझे गोदी में लेके आए। सजेस्टेड गोदी में, तो गोदी में खुद को नहीं लेके आ पाया पूरा ऊपर, गोदी में लेके आऊंगा पूरा। जी है इसमें, पॉन्ड में कूद जाऊं मैं। देखिए और पूछ भाई मेरा स्पिरिट एनिमल डॉल्फिन है ना। पैर पूर तो डबोई दे। बिल्कुल, मेरा तो बस मैगी बनवाने की दे रखी है। मैगी खाएंगे और कूद जाएंगे पानी में। हाय कूद देगा। वैसे खाना खा के पानी में जाना नहीं चाहिए, लेकिन हु केयर्स। पानी में पैर डाल, बहुत मजा आ रहा है। अबे इस पानी में अगर वो मछलियाँ छोड़ दे मसाज वाली, आपको मैं ये चीज़ दिखाता हूँ जूम करके। ये देखो, सन 47 में जब मेरी लड़ाई हुई थी, मैंने साइमन के लट पे आए थे, तो उसने भी मेरे मारे थे। तो ये जो कट देख रहे हो ना आप, ये साइमन की निशानी है भाई साहब। 47 की बातें बता रहा हूं, 70 साल का हो गया। ये 2 जन्मों से मेरे पैर पे है। टीटी का मुकाबला होने वाला गाइस, सिस्टम पाड़ देंगे।
ले तेरी 2 चौके मारूंगा। नो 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 नो, क्रांति क्रांति। ले आ मित्र। रेडी रेडी, रुक जा, आजा। क्या मारा है? लो तेरी बेटी। ले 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 तेरी पहुंच। गाइस 2-1 से मामला आगे जा रहा है। अंधे ले तेरी चौका। देखा किस तरह मारा है? देख रहे हो जीतता जा रहा हूँ। 3-1 कच्चा टाइट कर ले। सिस्टम बहुत जो बेल्टे बांधनी है बांध ले। 4-1 ओहो 5-6 ले तेरी मेरा तो मन था से पट्ट मारो। 7-5 नेट से लग के आई थी। गेम ओवर गाइस। गलत जीता, ये चीटिंग करके जीता है। हम मानते ही नहीं। डूब गया ये, मैं बता रहा हूँ, डूब गया। मरे यार, अब इसकी लाश ही बाहर आएगी, बाहर आ गई, जिंदा लाश आ गई, जिंदा लाश आ गई जी। बच गया है, बच गया। बच गया। अब तो पक्का गया है, अब नहीं बचता, अब नहीं बचता, अब नहीं बचता ये। फिर बच गया ये। डूब गया जी, डूब गया ये। यार एक बात बताइए, मैंने डाइव मारी, मैंने सर नीचे मार दिया। मैंने कहा ये जमीन इतनी पास कैसे? बड़म। पॉन्ड से अभी हम नहा के आए हैं। साहिल गया टेंट में आराम करने, मैं यहाँ पब्लिक वेटिंग रूम में ही बैठा हूँ कि क्या ही करना है टेंट में जाके। बहुत खूबसूरत सनसेट हो रहा है यहाँ पे, उस पहाड़ के पीछे। उधर राइट नाउ इस पूरी प्रॉपर्टी में हम ही हैं। कुछ लड़कियां थी बैचलर पार्टी करने के लिए आई हुई थी, वो चली गई। बहुत ही ज़्यादा शांत सुनसान सा, बहुत पीसफुल इलाका है। पानी के बहने की आवाज़ आ रही है हर जगह से, चिड़िया की। लेकिन यहाँ पे पहुँचना बहुत मुश्किल है, बहुत ज़्यादा मुश्किल है। और कम से कम यहाँ पे बंदा आए तो 2 दिन के लिए तो ज़रूर आए, शांति से, सिर्फ 2 दिन के लिए यहाँ पे। क्योंकि एक दिन तो चढ़ने में और आराम करने में आधा दिन ख़त्म हो जाता है। लाइट्स के ऑन होने के बाद कितना खूबसूरत हो गया ये। यहाँ पे मैं फ़िल्म देख रहा हूँ। मैं जाता हूँ, अपनी जैकेट लेके आता हूँ। हाँ गाइस, कितनी खूबसूरत लोकेशन है। और अब यहाँ पे कुछ और लोग भी आए हैं चेक इन के लिए। टन काफ़ी ज़्यादा हो गई है। यहाँ पे बॉन फायर की तैयारी हो रही है। हाँ जी रंगीला जी, बॉन फायर की तैयारी हो गई। चलो, वो आपकी मैगी आ गई है, मैंने रखी है वहाँ पे। यहाँ पे कुछ और भी लोग आए हैं। साहिल, उनका फ़ोटो सेशन में लगा हुआ है। जैसे जैसे रात बढ़ती जा रही है, जगह और खूबसूरत होती जा रही है, लाइटों की वजह से, सेटअप की वजह से। पहले तो हम सिर्फ हम 2 ही थे इस प्रॉपर्टी पे, 5 लोग और आए हैं। 5 दोस्त हैं, 5 सी हैं। भाई स्पीकर इधर ले लेते हैं, क्या ही करना है उधर बॉन फायर के पास। हाँ हाँ तो हाँ, यहाँ तक ठीक है। ख्वाब मेरे ख्यालों की रानी, किसी दिन बनेगी हमारी कहानी, मेरी बेखुदी। डॉक्टर ये वाला स्टेप कर दे। सपनों में रोज आए, आज जिंदगी में आना, जाने जाना ढूंढे ने बुलाए मुंडा दिंदा नहीं शिट कोई, मेरे ना मुकाबले च हुंदा नहीं फिट कोई। आज पीने ले बना दी रहंदे तू को जट दे, अमी मेरे जिक्र बिना नहीं हिट कोई। हां फैन बेस मेरा जीवे कल्ट कोई, गोलियां बनांदे बोले गलत कोई।
ਕਰਦੇ ਨੇ ਰਹਿੰਦੇ ਛਾਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਟੂਅਰ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਐਨੂਅਲੀ ਮੈਥੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਟੈਕਸ ਫੈਨ ਅਲਫਾ ਤੇ ਸਿਗਮਾ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਬਿੱਲੋ ਮੇਨਲੀ ऑन रेडार फ्लाइट करा प्राइवेट सोचा तो पार करने अफेयर I'm a motherfucker millionaire Daddy money super pass direct करता नहीं किया I'm a motherfucker millionaire गुड मॉर्निंग दोस्तों हमने चाय पी लिया डे 2 पे अभी हम यहाँ से नहाने जाएंगे पॉन्ड में गुड मॉर्निंग गाइस वेलकम टू दिस ब्यूटीफुल मॉर्निंग गला थोड़ा सा ख़राब हो गया है कल रात हमने 2:30 बजे तक बैठ के महफिल जमाई थी यहाँ पे जो लोग आए हुए थे उनके साथ फिर कल रात को यहाँ पे ओले गिरे थे बारिश भी हुई थी तो अभी हम जा रहे हैं सीधा नहाने के लिए पॉन्ड में साहिल उधर चाय पी रहा है वो थोड़ा ड्रामे कर रहा है नहाने से बाकी मैं तो चला ये रहा हमारा रास्ता हाँ गाइस नहाने के लिए ये जगह हो सामने ऐसा व्यू हो दिस इज़ आवर नेचुरल प्राइवेट स्विमिंग पूल और पानी इतना साफ़ है कि इसमें बॉटम दिखाई दे रहा है बिल्कुल फ्रेश पानी और ऐसे खुले में नहाने का मज़ा ही बहुत है क्या शावर से और क्या किससे नहा बंदा इससे ज़्यादा मज़ा नहीं है साहिल को बोला पॉन्ड में नहाने आ जा ही नहीं रहा बढ़िया यहाँ पे पानी आ रहा है हाँ और बेसिकली प्रॉपर्टी में ज़्यादा लोग हैं नहीं तो प्राइवेट पूल की तरह ही है ये और यहाँ पे गाने का जुगाड़ भी कर रखा है हमने बढ़िया पानी में खेलने के बाद हम अभी वापस जा रहे हैं ऊपर देखते हैं शायद साहिल नहाया है कि तैयार हुआ है कि नहीं हुआ क्योंकि पॉन्ड में तो वो आया नहीं नहाने के लिए कहाँ है दिखाई तो नहीं दे रहा अभी बस यहाँ से हम आधे घंटे में मैक्स ब्रेकफास्ट करके चेकआउट कर लेंगे हाँ उसके बाद हमें ट्रैक करके वापस नीचे भी जाना है ये तू पकड़ तब मैं शर्ट लेके आया शर्ट लेके आएगा जट तो तैयार घूमता है 24 घंटे आओ तो तुम दिखावा जी साडा नज़ारा है जी नज़ारे असीं लुट रहे हैं हाँ भी चड्डू पता नहीं किधर गल्लां लग जाता है ये बंदा बेला नहीं चढ़ना चाहिए किते भी बढ़िया बढ़िया नहीं खराब हो गई नहीं मैं बढ़िया तू कितने बढ़िया चलो गाइस गेट रेडी विद मी हो तुसी मैं चल पहला बटन ये दूसरा बटन अब देखिए गेट रेडी विद मी डाल दूंगा ना वायरल हो जाऊंगा ओके गाइस हमारा चेकआउट हो गया है जा रहे हैं अब बस यहाँ से ट्रैक हम वापस नीचे की तरफ कल रात यहाँ पे अच्छी खासी बारिश हुई थी 20-25 मिनट ओले भी गिरे थे तो रास्ता थोड़ा और ज़्यादा कीचड़ या स्लिपरी हमें मिल सकते हैं आगे क्या कह रहे हैं ना रात को तो बस महफिल जमी थी बातें कर रहे थे ये देखो टेन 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 ऐसे ही भीड़ जंगलों में खतरों का सामना करते हुए हम वापस अपनी मंजिल की ओर जाते हुए यहाँ से हम जाएंगे ऋषिकेश फिर वहाँ से हरिद्वार बस हम जल्दी से जल्दी नीचे पहुँच जाए जहाँ छोड़ो वही रह जाता है जल्दी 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 पीछे चीता आ जाएगा जंगलों में ट्रैक करते वक्त अक्सर दोस्तों अपने साथियों के साथ रहे पीछे ना बिछड़े सावधान रहे सतर्क रहे और हमारे साथ और हो सके तो ट्रैक पे आए ही ना अच्छी खासी ज़िंदगी चल रही है क्यों मेहनत करनी है खामखा अपने टांगों को दिक्कत दो फेफड़ों पे जोर डालो क्या रखा है इस सब में चलो आराम से
डॉक्टर साहब आराम से। ओ खड़ जाओ, वो सांस चढ़ गई। सांस चढ़ गई। देखो क्या कद्दू जिम मारते हैं ये, बस डोले डोले मोटे कर रखे हैं, फेफड़े तो कमजोरी हैं। रुक जाओ भाई साहब, भाई साहब। आहा हाँ, रास्ता काफ़ी और छोटा भी है। दोस्तों बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत झरना है, ऊपर से जहाँ से पानी आ रहा है वो जगह भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। कल जब दिन में हम ऊपर की तरफ जा रहे थे तो यहाँ रुकने का हमारे पास टाइम नहीं था, तो हमें यहाँ से जल्दी निकलना चाहिए। बाय गाइस, जो यहाँ से व्यू आ रहा है ना, लिटरली ऐसा फील हो रहा है कि हमारे पास ड्रोन होना चाहिए था। यहाँ से ड्रोन उड़ाने का मज़ा ही बहुत आता, बहुत ही ज़्यादा अच्छा व्यू आ रहा है यहाँ से। सिर्फ पहाड़ खाई, पहाड़ खाई। ये रास्ता थोड़ा सा फ्रिक्शन लेस है, थोड़ा सा ध्यान से उतरना पड़ेगा। जैकेट में गर्मी लग रही थी इसलिए हमने जैकेट उतार दी है। हाँ। बहुत ही जल्द हम नीचे पहुंच जाएंगे। ट्रैकिंग है तो मुश्किल, लेकिन ऊपर पीसफुल है बहुत ज़्यादा। लिटरली तुम मेंटली डिटॉक्स कर सकते हो खुद को। हाँ, लेकिन अगर तुम्हें शांत बैठना नहीं आता है तो तुम ऊपर जाके परेशान हो जाओगे। तुम्हें बिना मोबाइल के रहना नहीं आता है, तुमसे खाली नहीं बैठा जाता है, बेचैनी होती है, तो तुम्हें ऊपर जाके ऐसा लगेगा जैसे तुम्हें किसी ने जेल में डाल दिया है। लेकिन आपको पता है कि शांति में ही सुकून है, तो आप बहुत ज़्यादा खुशी से ऊपर रह सकते हो। सिर्फ नेचर को देखो और उसके साथ सिंक इन करने की कोशिश करो। बहुत ही ज़्यादा थेरेपिक एक्सपीरियंस है। बस हम ज़्यादा दूर नहीं है, नीचे पहुंच गए हैं। जो ब्रिज है ये बॉटम है, यहाँ से बस 2 मिनट का नीचे है हम नीचे पहुंच जाएंगे। ये पहला मेजर वाटरफॉल है जहाँ पे लोग नहाते हैं। उसके बाद जो दूसरा मैंने ऊपर दिखाया था वो, फिर उसके बाद सीधा हमारा कैंप ही है।